अमेरिका चीखती है पूरी दुनिया को सर्दी लग जाती है। कुछ ऐसा ही हुआ इस बार जब फेड का रेट कट हुआ था 25 बेसिस पॉइंट का, मतलब कि 0.25% का। तो पूरे दुनिया के अंदर जो मार्केट्स है, चाहे वो चाइना की मार्केट हो, इंडिया की मार्केट हो, जापान की मार्केट हो, सारी की सारी मार्केट हमको लाल दिख रही है। और तो और इंडिया का भी जो मार्केट है वो 5% गिरा है पिछले एक हफ्ते के अंदर। तो कितना ही ज़्यादा डाउनफॉल दिखा हमको सिर्फ और सिर्फ एक न्यूज़ की वजह से, जो अमेरिका के लिए थी, जो कि फेड का रेट कट था। उसका ये मतलब नहीं है कि उसका इम्पैक्ट हमको नहीं पड़ेगा। तो इसका यही मतलब हुआ ना कि एक छींक से पूरी दुनिया को सर्दी लग गई।